بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ 54ویں نشست ہے اور اس نشست میں انشاءاللہ جو سورۃ سبا کی تیسری آیت کریمہ ہے اس کی جو بقیہ باتیں تھیں وہ آج کے درس میں آپ کے سامنے لائی جائیں گی انشاءاللہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا وقال الذین کفروا لا تأتین الساعة قل بلا وربی لتأتینکم عالم الغیب. میں نے آپ حضرات سے کہا تھا اس سے پہلی والی نشست میں کہ امام طبری رحمہ اللہ کے حوالے سے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں جس میں وقوع قیامت کی خبر ہے جس کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لا قل بلا وربی لتأتینکم, تو اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے عالم الغیب ہونے کی خبر کیوں؟ وہ اس لیے کہ قیامت کا وقوع صرف اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورۃ فصلت میں بیان فرمایا الیہ یرد علم الساعہ. علم الساعہ بس اللہ ہی کی طرف لوٹایا جائے گا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی کی طرف وہ چیز ہوگی, کسی اور کے علم میں وہ بات نہیں ہے. میں ضمناً ایک بات یہ کہہ رہا ہوں آپ سے کہ میں جو ہے اس موضوع کو پڑھنے کے بعد غور کیا اس آیت کریمہ میں, اور بالخصوص اس آیت کریمہ میں اور عمومی طور پر اس ایک سورے کے اندر, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس ایک سورے کے اندر بھی علم غیب کی نفی کی ہے سارے مخلوقات سے متعلق. دیکھو اس آیت اس سورے کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی سلیمان علیہ السلام کا قصہ بیان فرمایا. سلیمان علیہ السلام کی جو حکمرانی رہی ہے اور اللہ نے آپ کو جو قوت عطا فرمائی ہے, جنوں پر بھی اللہ نے آپ کو کنٹرول عطا کیا ہے. اب دیکھو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ سلیمان علیہ السلام نے جنوں سے بھی خدمت لیا کرتے تھے, اور جنوں سے متعلق یہ بات جو ہے لوگوں میں معروف تھی کہ یہ غیب کا علم رکھتے ہیں, اور سلیمان علیہ السلام ان سے بڑے بڑے کام لیتے تھے. سلیمان علیہ السلام جو ہے ان کی اپنی نگرانی میں ان سے کچھ کام کروا رہے تھے, اور اسی دوران سلیمان علیہ السلام کا انتقال بھی ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلما قضینا علیہ الموت ما دلهم على موته الا دابة الارض تاكل من ساعته فلما خر تبينت الجن ان لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. جنوں کو اس کا علم نہیں تھا, اور سلیمان علیہ السلام کھڑے ہوئے ہیں, کام کیے جا رہے ہیں جن, اور جب وہ گرے اس لکڑی کے فساد کی وجہ سے, وہ لکڑی جو ہے بالکل فاسد ہو گئی تھی اور دماغ کھا گئی تھی, اور آپ گرے فلما خر تبینت الجن, جب جنوں کو جا کے بات معلوم ہوئی کہ جو آپ کا انتقال ہو گیا ہے, اور جو ہے جنوں کو اس بات کا علم ہوتا کہ غیب کا علم ہوتا اللہ کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین, یعنی یہ تو ہمارے لیے ایک اذیت ناک کام تھا, اور اس کام میں ہم لگے ہوئے ہیں, بہت ہی مشکل کا کام, اور ان کے ڈر سے ہم کیے جا رہے ہیں, کیونکہ اللہ نے صرف سلیمان علیہ السلام کو اتنی قوت نہیں تھی کہ جن بھی آپ کے ماتحت رہیں گے, نہیں, وہ کنٹرول عطا کیا تھا اللہ نے سلیمان کو علیہ السلام کہ آپ جنوں کو سزا دے سکتے تھے, آپ انہیں گرفت کر سکتے تھے, آپ ان کو مطلب کسی میں تاب نہیں تھی کہ سلیمان علیہ السلام, کیونکہ یہ ایک عطائی حکومت اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر آپ کو عطا فرمائی تھی. تو دیکھیں کیسے جنوں کی نفی, علم غیب کی نفی کی اللہ تعالیٰ نے جنوں سے متعلق. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا سورۃ سبا کے بالکل وسط میں کہ وَلَا تَنفَعُ الشَّفَاعَةُ عِندَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ حَتَّى إِذَا فُزِّعَ عَن قُلُوبِهِمْ قَالُوا مَاذَا قَالَ رَبُّكُمْ قَالُوا الْحَقَّ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں یا اس کے تعلق سے جو روایات آتے ہیں پڑھ کر کے دیکھیں آپ, کہ بالکل معروف آیت کریمہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہاں وہی کسی کی سفارش کر سکتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ اجازت دے گا. حتی اذا فزع عن قلوبہم,
इसकी तफसीर में बात आती है कि अहादीस की रोशनी में कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह सुबहानहू तआला फरिश्तों को मतलब एक तरह एक चीज़ की खबर देगा जिब्राइल अलैहिस्सलाम को या दीगर मलाइका को, तो उसके बाद इतनी घबराहट और लर्जा तारी होगा उनमें कि वो बेहोश पड़ जाएंगे। जब वो होश में आएंगे, हत्ता इज़ा फुज़िया अन कुलूबिहिम क़ालू माज़ा क़ाला रब्बुकुम, क्या हुआ है यानी तुम्हारे रब ने क्या कहा या तुम्हारे रब ने ये बात कही है। क़ालू अल्हक़ व हुवल अलियुल कबीर, और उस आयत करीमा में जिसमें वही से मुतालिक बात है, अल्लाह के पैगाम से मुतालिक बात है, तो इख्तिताम कैसे हुआ, व हुवल अली, इसलिए कि अल्लाह सुबहानहु तआला की ज़ात उलू ज़ात उलू से मुतालिक बताने के लिए अल्लाह पैगाम वहाँ से देता है। तो कहने का मकसद ये है कि इस आयत करीमा में भी मलाइका का जो इल्म गैब है उसकी नफ़ी की गई, खबर ही नहीं, मतलब अल्लाह ताला वहाँ पैगाम दे रहा है और मलाइका की बड़ी तादाद है उन्हें कोई खबर ही नहीं है। हत्ता कि इस आयत करीमा के इख्तिताम पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुल, अल्लाह के रसूल से कहा जा रहा है कि इन रब्बी यक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अल्लामुल ग़ुयूब, कुल जा अल हक़्क़ु वमा युब्दिउ अल बातिलु वमा युईद, कि आप अली सरत वसलाम ने कहा कि अल्लाह ताला मुझे हक का हक हक यानी हक के ज़रिए से मुझे मुझे वही नाजिल करता है, मुझे पैगाम देता है, मुझे जो है अल्लाह सुबहान व तआला अहकाम बतलाता है, और अल्लाह सुबहान व तआला अल्लामुल गुयूब है, यानी मखलूक़ात की रसूलुल्लाह से मुतालिक, मलाइका से मुतालिक, जिनों से मुतालिक, फिर सब मखलूक़ात आ ही जाते हैं उसमें कि अल्लाह ताला ने सब की नफ़ी की इस सूरे के अंदर भी। मैंने मज़ीद गौर किया इस सूरे के अंदर और अल्लाह सुबहाना तआला का ये एहसान है, इसके तालुक से मैं बता रहा हूँ आपको। एक तो मैंने ये चीज़ गौर किया था, दूसरी चीज़ मैंने ये भी गौर किया कि ये एक सूरा जो सूरत सबा है देखने में वो सूरत बकरा जैसी बड़ी सूरत तो नहीं है, सूरत आले इमरान जैसी बड़ी सूरत तो नहीं है, लेकिन इस एक सूरत में मैंने गौर किया कि इस एक सूरत में अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल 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 कह करके अल्लाह सुबहाना तआला ने 14 मकामात पर खिताब किया है, यानी ये बतलाने के लिए कि आपको कुछ भी नहीं मालूम है, हम जो बोलते हैं वो कहते जाइए, हम जो बोलते हैं वो कहते जाइए, यानी हर छोटी मोटी बात पे कुल यजमा बैनना रब्बुना व यकूलु मता हादल वक्त कुल लकुम मियाद यौम ला तस्ताखिरून कुल इन रब्बी यक्ज़िफ़ु बिल हक कुल जा अल हक कुल इन ज़ललतु तो इस तरह की जितनी भी आयतें करीमा आप उठा के देखिए इस एक सूरे के अंदर। मैं सूरे बकरा से इसलिए मुवाजना कर रहा हूँ, सूरे बकरा इतनी बड़ी सूरत है उसमें कमोबेश एक 17 मकाम पर कुल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इस एक सूरत में 14 मकाम पर, सूरतुल अनआम में इससे भी ज़्यादा, सूरत यूनुस और सूरत सूरतुल अनआम और ये जो सूरत सबा है, ये तीनों सूरतें मक्की सूरतें हैं, और सूरतुल अनआम में भी इल्म गैब पर बहुत गुफ्तगू की गई, बहुत गैर मामूली गुफ्तगू की सूरतुल अनआम में इल्म गैब से मुतालिक। मैंने इन तीनों सूरतों में ये अल मकतबत शामिला की मदद से मैंने कुल डाल करके देखा था मैंने, तो उसमें जो है मतलब 270 मकामात पर पूरे कुरान मजीद में है, और उसमें जो सूरत सबा में 14 मकाम पर है, तो गोया कि ये बताने के लिए कि आप अपनी जानिब से कुछ नहीं कह सकते जब तक हम आपको खबर ना दे दें और आप वही बात जाके हु बहू उन्हीं अल्फाज में लोगों तक सुना करके आए। ये इल्मे गैब की नफी है अल्लाह के रसूल से मुतालिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहरहाल ये इस आयत करीमा से मुतालिक जो आलिमुल गैब से मुतालिक मैंने बातें कर रहा था, आखिरी बात इस क़िताए से मुतालिक कि अल्लाह ताला ने फरमाया وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب। कुरान मजीद जो हमारे पास मुसहफ की शक्ल में है, जो मुत्तफ़क़ तौर पर उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाहु अन्हु कि मतलब जमा करने और आपके मतलब उसको एक नुस्खे में लाने से मुतालिक जो आपकी खिदमात हैं, जो मुत्तफ़का मसला है पूरे पूरे मुसलमानों का 1400 साल की तारीख में, और तो उसमें जो है आलिमिल गैब यही मुसहफ में लिखा हुआ है, लेकिन हाफिज़ इब्न जरीर अत्तबरी और जो है इमाम कुर्तुबी रहमहुल्लाह रहमहुमुल्लाह अजमाइन, इसी तरह से इमाम बगवी रहमहुल्लाह और दीगर मुफस्सिरीन भी, इमाम कुर्तुबी का मैंने नाम लिया था वगैरह वगैरह, सभी मुफसरिन तकरीबन जिन्होंने भी मुफसल तफसीली तौर पर गुफ्तगू करते हैं सबों ने लिखा है, और खसूसियत के साथ अन्नशर फिल क़िरात अल अशर उस जो शेख अबुल खैर मोहम्मद क्या है अलजरी अलजरी जजीरत इब्न उमर उसकी तरफ मनसूब है, वो अलजरी अदमशी वो 833 हिजरी सन वफ़ात है उनका, 751 हिजरी सन वफ़ात है, उनकी किताब पढ़िएगा किरात से मुतालिक। मैं आपको एक अहम बात ये भी बता दूं कि उस किताब के जो मुसन्निफ़ हैं अबुल खैर मोहम्मद अद्दमशकी अलजरी अद्दमशकी, उनके बारे में एक बात ये भी बता दूं कि आज के दौर में या क़यामत तक के लिए भी इंशाअल्लाह जितने भी यानी तफासी इल्मुल क़िरात से मुतालिक जो सनद जाती ना रसूलुल्लाह तक उनसे होते हुए ही जाती हैं माशाअल्लाह, अहलुस सुन्नत के थे वो अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े जलील क़द्र आलिम दीन
और बहुत अजीम, बहुत दर इल्मुल किरात में तो उनका कोई सानी नहीं माशाल्लाह। आप उनकी किताब पढ़ करके देखें, अल्लाह के फजल करम से है हमारे पास किताब मौजूद अल्हम्दुलिल्लाह। बहरहाल इन सबों ने ये बात लिखी है कि ये जो आलिम अल गैब जो मुसहफ में लिखा हुआ है उसके तीन किरात हमें मिलते हैं, यानी तीनों तरह से पढ़ने का। सबात व अहरूफ वाली जो बात है कि अल्लाह सुबहानहू व तआला ने कुरान मजीद को सात हरूफ पर, सात हरूफ से मुराद क्या है, सात वो लहजे, सात तौजीहात वो क्या हैं, इंशाल्लाह उस पर तो मुस्तकिल एक दर्स होने की ज़रूरत है, बात ऐसी नहीं होगी। लेकिन हम देखते हैं आमतुन नास में एक बात ये भी आ जाती है कि उससे मुराद वो सबे कुर्रा बोलते हैं ना, सात सात बड़े अजीम खारी, वो तो जब कुरान नाजिल हुआ, जब रसूल ने हदीस बतलाई थी तो लोग पैदा भी नहीं हुए थे वो। हाँ ये और बात है कि इत्तिफाक की बात है कि वो सात जो है बड़े मशहूर कुर्रा हैं। हाँ और 10 कुर्रा की भी बात आती है, नशफ इकरात अलआश्र सात या वगैरह, तो एक इत्तिफाकी बात है वो। और वो भी 34 सदी हिजरी के बाद इब्न मुजाहिद वगैरह ने जो है रहमहुल्लाह उन्होंने जो है मतलब वो फहरिस्त तैयार की, सात बड़े कुर्रा जिन पर सब मुत्तफिक होते हैं, जिनकी किरात में ज़्यादा बात आती है वगैरह। वरना तो उससे पहले तो कोई ऐसी बात नहीं थी ना, और उनमें से कोई भी सहाबी नहीं है, और उसमें से एक आध ही ताबी भी हैं। बहरहाल तो इसमें तीन किरातें आती हैं, मैं आपको थोड़ी इसकी वजाहत करना देना चाहता हूँ। सबसे ज़्यादा मुफसल गुफ्तगू इस सिलसिले में इब्न जरीर तबरी ने की रहमहुल्लाह, अल्लाह जज़ाए खैर दे, बड़ी उमदा गुफ्तगू की आपने। इब्न जरीर तबरी रहमहुल्लाह के मुताबिक, और उन्होंने नामों की निशानदही नहीं की, नामों की निशानदही दीगर अहले इल्म ने की है, खासकर शेख शनखीती रहमहुल्लाह ने नामों की निशानदही की। वो ये है कि इसमें तीन किरात हैं आलिमुल गैब पढ़ने से मुताल्लिक। एक किरात ये है कि ये आलिमुल गैब है, क्या है, आलिमुल गैब यानी आलिम, ऐन के बाद अलिफ साकिन है और फिर उसके बाद मीम पर जम्मा, आलिमुल गैब, बात वाज़ेह हो गया आपको, आलिमुल गैब। तो आलिमुल गैब एक किरात है, इसका मतलब ये हुआ है कि वकाल الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم, यहाँ तक बात हो गई, एक एक जुमला पूरा ख़त्म हो गया। अब यहाँ से एक दूसरी बात का आगाज़ हो रहा है कि आलिमुल गैब मुब्तदा है और उसकी खबर, ला يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض, ये उसकी खबर है। एक बात ये है, एक बात ये है कि जो है एक ये भी उसकी तौजीह की गई है कि वकाल الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم, यहाँ तक बात हो गई। आलिमुल गैब क्यों, या तो वो मुब्तदा है उसकी खबर لا يعزب عنه مثقال ذرة, या तो उसकी तौजीह की गई है कि आलिमुल गैब वो खुद खबर है उसकी मुब्तदा महजूफ है, वो क्या है, हुआ आलिमुल गैब, इस एतबार से एक तौजीह की गई है। इसकी तौजीह जो जो जिन अहले इल्म ने की है, जो सबे कुर्रा हम जिनको कहते हैं, उनमें से एक हैं जिनका नाम है नाफ़े इब्न अब्दुलरहमान इब्न अबी नुआम, यानी किरात नाफ़े सुना होगा ना आपने, ये नाफ़े की किरात है, सुना होगा ना आपने, वो यही वही है नाफ़े इब्न अब्दुलरहमान इब्न अबी नुआम, 169 हिजरी सन वफ़ात है, मदीने के कुर्रा में से हैं और बहुत ही अजीम आलिम दीन, और कुतुब सित्ता में से इमाम इब्न माजा रहमहुल्ला की जो तफसीर है उन उसमें जो है आपकी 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 रिवायात मिलती है, आपका नाम आता है। एक और हैं जिनका जो इब्न आमिर के नाम से मारूफ हैं, उनका नाम था अब्दुल्लाह, अब्दुल्लाह इब्न आमिर, अबू इमरान कुनियत थी उनकी, वो जो है मुल्क शाम के रहने वाले थे। तो ये दोनों कुर्रा वो कारी वो हैं जिन्होंने आलिमुल गैब पढ़ा है, और इनका सन वफ़ात जो है 118 हिजरी सन वफ़ात है। ये जो है सही मुस्लिम की रवायत में से, सही बुखारी में नहीं, सही मुस्लिम और सुनन तिर्मिज़ी में इनकी रवायतें मिलती हैं। ये तो एक किरात हुई। एक दूसरी किरात आती है आलिमुल गैब, यानी वकाल الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب, जो कि मुसहफ में ऐसे ही है आलिम الغيب, और इन्होंने इसी को अहमियत दी और इसी को राजा करार दिया और इसी को इन्होंने पढ़ा। एक थे मक्के के मारूफ कुर्रा में से जो इमाम मुजाहिद रहमहुल्लाह के तिलमीज़ हैं, जिनका नाम है अब्दुल्लाह इब्न कसीर। आप तफासिर की किताब उठा के देखो कि वफ़ी क़िरात इब्न कसीर, वफ़ी क़िरात इब्न कसीर, इब्न कसीर की किरात में ऐसे, उससे मैं भी बता रहा हूँ, जब मैं बल्कि जामिया दारुस्सलाम औरंगाबाद बगरा में जब पढ़ता था, वो एक आध मरतबा की बात बता रहा हूँ, तो मैं यही बताता था कि जैसे समझता था कभी कभार कि जो है इब्न कसीरी का नाम ले रहे हैं, ऐसे एक मरतबा मेरे साथ धोखा हुआ है, ऐसे मुझे नहीं खबर थी इसकी और मैंने किसी से पूछा भी नहीं। मैं ये तो बाद में जाके मुझे मालूम हुआ कि इब्न कसीर मुस्तकिल एक नाम से ऐसे ही मारूफ हैं जो कुर्रा में से शुमार होते हैं, और वो हैं बिल्कुल कदीम उलमा में से, यानी कदीम उलमा में से 145 हिजरी सन वफ़ात है उनका, मतलब बहुत पुराना, जी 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 बिल्कुल 120 हिजरी सन वफ़ात है उनका, 120 हिजरी सन वफ़ात है। इब्न कसीर, अब्दुल्ला इब्न कसीर, वो उलमाए मक्का में उनका शुमार होता है, मवाली में से थे, वो उलमाए मक्का में से शुमार होता है, कुतुब सित्ता के सभी सभी मौलिफिन ने आपसे रिवायत की है। तो ये एक हैं अब्दुल्ला इब्न कसीर जिन्होंने वो इस तरह से पढ़ा है। एक और हैं अबुल आला, अबुल आला कुनियत है उनके, अबुल आला इब्न अम्मार,
उनकी कुनियत है, अबुल आला उनका नाम है, उनका नाम है या उनका कुनियत क्या है, तो इस सिलसिले में इख्तलाफ है, लेकिन वो अपनी कुनियत ही से मशहूर हैं, अपनी कुनियत ही से मशहूर हैं। और 145 हिजरी सन में वफात है उनका। ये जो है मतलब यानी इन्होंने भी इसको ऐसे ही पढ़ा है, मुल्क शाम के हैं, उन्होंने भी आलिमिल गैब पढ़ा है। और एक और तीसरे कारी हैं, आसिम नाम सुना होगा आपने, किरात हफ्सा ना आसिम। तो आसिम, आसिम कौन है? आसिम बिन अबी नजूद, उनके वालिद का नाम था बहदला, आसिम इब्न बहदला इब्न अबी बहदला अबू नजूद। तो ये भी कुतुब सित्ता के सभी किताबों में इनकी रिवायतें हमें मिलती हैं, तो इनकी भी किरात आती है। लेकिन मेरे पास एक किताब है, वो जो तैसीरुल गफुरुल वदूद किताब है ना, तैसीरुल गफुरुल वदूद फी तौजीही किरातिल इमाम आसिम इब्न अबी नजूद, वो जो किताब है हमारे पास, वो शेख क्या नाम है उनके उस मुसन्निफ का, सैयद लाशीन, सैयद लाशीन अबुल फरह, वो उनका नाम है। उन्होंने इसको तरतीब दिया है, लेकिन उन्होंने सूरह सबा में इस आयत करीमा को जिक्र ही नहीं किया उन्होंने। वो किरात आसिम भी ऐसी ही थी वो। तो आलिमुल गैब, आलिमुल गैब किस एतबार से, ये तौजीह में बता रहा हूँ आपको। इब्न जरीर तबरी ने कहा कि वक़ाल लदीन कफरू ला तअतीना साआ कुल बला व रब्बी, रब्बी ये क्या है, ये मुजाफ मुजाफ इलैह, जाहिर शक्ल में बता रहा हूँ मैं आपको, बतला करके, वो है मनऊत, यानी रब अल्लाह सुबहान व तआला, उसकी नात क्या है, वो रब्बी आलिमिल गैब। बात वाजी होगी आपको, नात मनऊत पे एकसानियत होनी चाहिए ना, वो रब्बी आलिमिल गैब, तो गोया कि वो रब की नात है वो। इस एतबार से वो आलिमिल गैब की किरात की उन्होंने इसी तौजीह की। एक तीसरी किरात आती है जिसे कहते हैं अल्लामुल गुयूब, वकाल लदीन कफरू ला तातीना साआ कुल बला व रब्बी लतातीयन्नकुम अल्लामुल गुयूब, ये भी किरात मिलती है। किरात तो हमजा सुना होगा आपने, हमजा इब्न जय्यात, हमजा जय्यात, हमजा इब्न अली, वो अज़्ज़ियात क्यों थे उसका एक मुस्तकिल एक वाकया है, मैंने काफ़ी मरतबा क्लास में बता चुका हूँ। तो हमजा अज़्ज़ियात वो असल में जो है बचपन में पढ़ा करते थे, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला ज़ैता फी, ला ज़ैता फी, उसमें निकात नहीं थी ना, नुक्ता नुक्ता नहीं थे ना, रा को उन्होंने ज़ाय पढ़ लिया, या को जो है उन्होंने या पढ़ा, बा को ता पढ़ लिया था, ला ज़ैत, ज़ैत के माने तेल के हैं। उनके वालिद ने कहा कि नहीं तो मुसहफ़ से नहीं, इल्म तो किताबों उलमा से लिया जाता है, किताबों से नहीं। फिर जा करके पढ़े तो बड़े कारी बन गए, लेकिन अज़्ज़ियात के नाम से मरूफ हो गए। ये भी बात आती है कि वो जो कूफा वगैरह से जो थे तेल ला के बेचा करते थे, वल्लाहु आलम। तो शेख हमजा इब्न ज़ैयात, ये भी बहुत बड़े कुर्रा में इनका जो है शुमार होता है। तो हमजा अज़्ज़ियात जो है ये, और इमाम कसाई का नाम सुना होगा आपने, इमाम कसाई का कूफा के नुहात के इमाम माने जाते हैं आप, बहरहाल। तो अली इब्न हमजा उनका नाम है, अल कसाई के नाम से मारूफ हैं। इन्होंने उसको अल्लामुल गुयूब पढ़ा है, क्या पढ़ा है, अल्लामुल गुयूब। 185 हिजरी सन वफात है उनका, इमाम कसाई का। तो अल्लामुल गुयूब पढ़ा है, तो अल्लामुल गुयूब गोया के मुबालगे के माने में, यहाँ तक बात अच्छी तरह वाज़े हो गई आपको जी। चलिए फ़ाल के वजन पर, इब्न जरीर तबरी रहमतुल्लाह ये तीनों किरातें जिक्र करने के बाद कहते हैं कि वह अजबुल किराआत इलैया, ये तीनों किरातों में मेरे नज़दीक सबसे पसंदीदा किरात कौन सी है। उन्होंने कहा कि तीनों किरातें सही हैं, किराआतुन मशहूरात मिन कुर्राइल अमसार, यानी दुनिया के मारूफ कुर्रा हैं ये, उन्हीं की तरफ से मंसूब हैं, और जो है मुतकारिबातुल माना, सब जो है करीब करीब माने के हैं, सब ठीक है। लेकिन मेरे नज़दीक जो सबसे ज़्यादा पसंदीदा वो ये है कि अल्लामुल गुयूब, इसलिए कि इसमें अल्लाह सुबहान व तआला की सिलसिले में मुबालगा, यानी अबलग फिल मदह, अल्लाह सुबहान व तआला की खूब से खूब तारीफ है इसमें, ये मुझे ज़्यादा पसंद है। फबी अय्यति हिन्ना यकरा अलकारी फमुसीब, इसमें से जो भी किरात पढ़ ले तो वो बिल्कुल ठीक ठाक माना ही रहेगा, लेकिन मेरे नज़दीक ये ज़्यादा है। उसके बाद दूसरी किरात वो है जो आलिमिल गैब है, क्योंकि वो रब की नात है, ये ऐसे उन्होंने कहा है, वल्लाहु आलम। बहरहाल मुसहफ में तो आलिमिल गैब लिखा हुआ है। उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा कि ला यअज़ुबु अज़बा, यअज़ुबु अज़ुबन के माने आते हैं, यानी अत्तबाउद, दूर हो जाने के माने में। इब्न फारस रहमतुल्लाह कहते हैं अरबी ज़ुबान में अल-अज़बु कहते हैं वो शख्स, अर-रजुल इज़ा ग़ाबा या इज़ा बाउदा अन अहलिही, जो अपने घर वालों से दूर हो जाता है। आज़िब किसको कहते हैं, अल्लज़ी ला अहला लहू, जिसके कि कोई अहलो अयाल नहीं, जिसने शादी नहीं की है, जिसके पास कोई चीज़ नहीं है। तो अल-मुफ़रदात फ़ी अल्फ़ाज़िल क़ुरान में जो है इमाम राग़िब अल-इस्फ़हानी कहते हैं रहमतुल्लाह कि अज़बा के माने ये आते हैं कि कोई शख्स, अर-रजुल इज़ा तबाउदा अन अहलिही लिलकलाई, रोजी रोटी के लिए घास की तलाश में अपने घर वालों से दूर हो जाए, अपने घर वालों से मुआश के सिलसिले में नज़रों से दूर हो जाना, उसके लिए अज़ुबा का लफ्ज़ आता है। अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ताला के लिए कोई चीज़ दूर होकर गायब होने का कोई माना नहीं है अल्लाह के पास। ला या अज़ुबु अन्हु मिसकालु ज़र्रतिन फिस समावाति वला फिल अर्ज़,
रब्बुल आलमीन के लिए ऐसा तो कोई मामला है ही नहीं है कि करीब वाले दिखाई दे रहे हैं, दूर वाले दिखाई नहीं दे रहे हैं। अल्लाह अकबर, यानी आलिमुल गैब की शरह है ये। ला यअज़ुबु अन्हु मिसकालु ज़र्रतिन फिस समावाति वला फिल अर्ज़। अलबत्ता यहाँ पर एक अकीदे की भी बात आती है, वो ये है कि ला यअज़ुबु के सिलसिले में शेख इब्न उसैमिन ने इस तरफ तवज्जो दिलाई है। मैंने इस पर मुस्तकिल जो है दर्स दिया हूँ, तकरीबन दो मैंने दर्स दिए थे इस मौजू पर असमाउ सिफात की क्लास में। आप देखिए, मैं समझता हूँ गालिबा पाँचवा दर्स इसी मौजू से मुतल्लिक होगा जो फहरिस्त मेरी चल रही है। तो उसमें यही बात है कि जो है यानी ला यअज़ुबु ये अल्लाह सुबहानहु व तआला की सिफात में से ऐसी सिफत है जिसे सिफात सलबिया, सलबिया दुरुस्त लफ्ज़ नहीं है, सिफात मनफिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसमें अल्लाह ताला से मुतालिक किसी चीज़ की नफ़ी की जाती है। यानी कुरान मजीद में आप देखो अल्लाह ताला के जितने भी सिफात हैं, सब सिफात वो हैं जो अल्लाह ताला के हक़ में इस बात कि अल्लाह ताला अलगफूर है, यानी एक एक इस बात है। अल्लाह सुबहानहु व तआला अलवली है, इस बात है। अल्लाह ताला अर्रहीम है, इस बात है। अल्लाह ताला अल-हकीम है, अल-खबीर है, अल-अफू है, अल-कदीर है, अल-कवी है, इसमें सब इस बात है। लेकिन देखो लम यलिद वलम यूलद नफी की जा रही है उसकी। अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा अल-हय अल-कय्यूम इस बात है। ला तअखुज़ुहु सिनतुन वला नौम नफी है। फतवक्कल अल-हय ये इस बात है। ला यमूत अल्लज़ी ला यमूत ये नफी है। अच्छी तरह बात वाजी होगी आपको। वमा अल्लाहु बिगाफिल नफी की जा रही है। इन रब्बकुम लैसा बिअअमर अअमर से नफी की जा रही है। तो ये अल्लाह सुबहान व तआला के लिए जो नफी जहाँ की जाती है उसे यूं ही नहीं पेश करना। अल्लाह ताला के उसके मुकाबिल में जो इस बात में जो अल्लाह का तआरुफ है उसके साथ इस नफी को पेश करेंगे तो उस कमाल में कमाल हो जाएगा वो। ये मकसूद होता है उसमें। बात वाजी होगी आपको। यानी आलिमुल गैब है तो फिर ला यअज़ुबु अन्हु मजीद वो नफी करके उस कमाल के अंदर जो है मजीद एक खूबसूरती लाई जा रही है कि अल्लाह ताला आलिमुल गैब है। ला यअज़ुबु तो आलिमुल गैब सिफात सुबूतिया में से है। ला यअज़ुबु ये सिफात मनफिया में से है। ला यअज़ुबु अन्हु मिथ्क़ालु ज़र्रतिन फिस समावाति वला फिल अर्ज़ वला अस्ग़रा वला अकबरा मिन ज़ालिक। यानी ना उससे छोटी चीज़ मिसकाल ज़र्रा, मिसकाल वज़न को बोलते हैं, ज़र्रतुन कहते हैं अरबी ज़ुबान में, वो जो काली काली लाल लाल छोटी छोटी चूंटियाँ आती ना उसको ज़र्रतुन कहते हैं। लेकिन आप देखो दौरे हाजिर में जो लोग तफसीर करते हैं वो लोग कहते हैं कि ज़र्रतुन से मुराद वो है जो किसी उजाले की वजह से दिखाई देते हैं ना, ज़र्रात जो दिखाई देते हैं उससे तफसीर करते हैं कि कदीम ज़माने के लोग उसको जानते नहीं थे। कदीम ज़माने के लोगों को ऐसे मालूम होता कि कदीम ज़माने में कोई छत नहीं था, कदीम ज़माने में कोई खिड़की नहीं थी, वहाँ से कोई शुआएँ आती नहीं थी, वो इसी ज़माने में ऐसे घर बनाए जा रहे हैं। कैसे तमाशा है? देखिए इस सिलसिले में चौकन्ना रहना चाहिए। तफसीर लुगवी शेख मुसाइद इब्न सुलेमान अत्तय्यार जो हैं उनकी तफसीर पढ़िएगा आप, और इब्न जरीर अत्तबरी अल्लाह जज़ाए खैर दे रहमहुल्लाह, आपने इस मामले में कई जगह पर आपने अहमियत दिलाई है। कुरान ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है वो हमारा रब है, वो हमारा खालिक है, वो क़यामत तक होने वाले हादिसात से वाकिफ़ है, क़यामत तक आने वाली टेक्नोलॉजी से वाकिफ़ है। कुरान ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया उसको वक्त वक्त के एतबार से उसके अंदर की ताबीरें मानी उसकी तफसीरें नहीं बदलनी चाहिए। ला मिसकाल ज़र्रा, ज़र्रा से मुराद वो चूंटी ही मुराद है, वो ज़र्रात नहीं है जो हम आजकल बतलाते हैं लोगों को, गलत है वो। तो यहाँ मिसकाल ज़र्रा फिस समावाति वला फिल अर्ज़ वला असगरु मिन ज़ालिक वला अकबर, ना छोटी चीज़ ना बड़ी, इल्ला फी किताबिन मुबीन। आप अंदाज़ा लगाइए सब चीज़ें अल्लाह के इल्म में हैं। एक इंसान की बात करते हैं तो अल्लाह ताला ने कहा सूरतुल कहफ़ में फ़तरल मुजरिमीन मुशफ़िक़ीन मिम्मा वुज़िअल किताब, फ़तरल मुजरिमीन मुशफ़िक़ीन मिम्मा फ़ीह ويقولون يا ويلنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها الله أكبر كل صغير وكبير مستطر। सब चीज़ें लिखी हुई, कोई चीज़ अल्लाह से मख़फ़ी नहीं है। इल्ला फ़ी किताबिन मुबीन यानी अल्लाह सुबहान व ताला ने को हर चीज़ का इल्म है। ये तकदीर के जो चार मरातिब हैं, तकदीर के चार मरातिब हैं, वो हमारा मौजू नहीं कभी बताऊँगा इंशाअल्लाह। एक है अल्लाह ताला का इल्म, एक है अल्लाह ताला की किताबत जो इस इल्म को लिख रखा है, एक अल्लाह ताला की है खल्क यानी उससे पहले मशीयत आती है, मशीयत और इरादा, और ये अल्लाह सुबहान व तआला का खल्क, ये चारों मिलाकर के तकदीर के मरातिब हैं। इसको मैं अच्छे अंदाज में कभी समझाऊंगा इंशाल्लाह। तो यहाँ पर भी देखिए अल्लाह ताला ने अपने इल्म को बयान किया, या अलमु मा यलिजु फिल अर्ध व मा यखरुजु मिनहा व मा यनज़िलु मिनस समा व मा यअरुजु फीहा। फिर उसके बाद आलिमुल गैब, आलिमुल गैब ला यअज़ुबु अन्हु मिथक़ाला ज़र्रा इल्ला फी किताबिन मुबीन, कहा अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला ने सूरतुल हज में बयान फरमाया अलम तअलम अन्नल्लाह यअलमु मा फिस समाई वल अर्ध, पहले इल्म को बयान किया इन ज़ालिका फी किताब, वो पूरा इल्म कहाँ है, इन ज़ालिका फी किताब, इन ज़ालिका अलल्लाह यसीर।
तो बहरहाल ये इस किताब की तफसीर, इस आयत करीमा की तफसीर रही। इंशाल्लाह आने वाले दर्स में जो चौथी और पाँचवीं आयत करीमा है एक साथ मिला के हम उसकी तफसीर आपके सामने रखेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान और कुरान मजीद और अहादीस मुबारक को समझ करके पढ़ने और हतल मदर अमल की तौफीक अता फरमाएँ। अल्लाह ताला इस नशिस्त को हमारे असातिज़ा, हमारे वालिदैन, हमारे कुल मुआविनीन, शाहिदीन, नाजरीन और हमारे अहल खाना के मेरे अपने हसनात में अल्लाह ताला शुमार फरमाएँ। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।